हमारे पास कैरेट आई थी, इसमें हम कूलिंग कॉइल डाल लें। तो जो लीक हो रही थी पुरानी ये है, इसकी पुरानी वाली ये है, लीक हो रही थी यहाँ से। और अब इसमें हम ये वाली डालेंगे नई, ये वाली नई मंगवाई हमने होंडा की जैन में। अब इस वाले को डालेंगे, प्रॉब्लम हो जाएगी सोल्व। और मिलते हैं अगली वीडियो में। इसका पैकेट भी देख लो भाई, जिसमें आया बॉक्स में जैन मैंने होंडा की। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में।